ये आपका हो गया पॉज प्ले का बटन, ठीक है। ठीक है। ये आपकी जब मशीन चालू होगी ऐसा रहेगा, ऑफ पे रहेगा, ठीक है। ठीक है। अब आपको जो है कपड़े धोने हैं। ठीक। सबसे पहले आपने ये खोला ठीक। और इसमें कपड़े डाल दिए। ठीक है। कपड़े डालने के बाद बंद कर दिया इसको। अब ये जैसे आप मशीन चालू करोगे तो ये लॉक हो जाएगा। ठीक है। पानी आना जैसे चालू हो फिर ये खुलेगा नहीं। अगर आप मशीन बंद भी कर दोगे तब भी नहीं खुलेगा 3 मिनट तक, ठीक है। अब आपको कपड़े धोने कॉटन के। कॉटन के कपड़े धोना, यहाँ सेट कर लिया, कॉटन लिखा हुआ है। ये इसके सेल्सियस हैं, मतलब कितने, अगर गर्म पानी में कपड़े धोने हैं तो कितने गर्म पानी में धोने हैं, ये इसके सेल्सियस लिखे हैं। जीन्स वगैरह धोनी यहाँ पे लगाना है, चादरें धोनी यहाँ पे लगाना है। अच्छा, जीन्स धोनी तो जीन्स पे, इस पे। हाँ। ये अब जीन्स पे आया। हाँ। और अगर ये चादर धोनी तो इस पे। ई को है 40 से 60 मिनट का टाइम लेता है, मतलब ई को मतलब जल्दी से जल्दी कपड़े धो देगा, मतलब एक दिन के हल्के फुल्के गंदे कपड़े वो इको पे धुलेगा। रिंस और केवल सुखाने कपड़े हैं तो यहाँ पे लगा लेना, ठीक है। इसमें पानी निकल जाएगा और कपड़े सूख जाएंगे। अगर मशीन में कभी पानी भरा भी है तो स्पिन पे लगा के कोई भी फंक्शन लगाएंगे, स्टार्ट यहाँ से देंगे, जो बटन दबाएंगे तो स्टार्ट होगी मशीन, और जब बंद कर देंगे तो बंद हो जाएगी। बटन यहाँ से, हाँ, टच है वो। अच्छा, वो टच है। हाँ, टच करेंगे तो चालू हो जाएगी और टच करेंगे तो बंद हो जाएगी। ऑफ ही यहाँ रहेगी, ठीक है। और ये क्या है? ये केवल स्पिन ओनली है, ठीक है। क्विक 15 का मतलब 15 मिनट में आपके कपड़े धो के खंगाल के सुखा के देगी 15 मिनट में। एक दिन की जैसे चड्डी बनियान छोटे मोटे कपड़े। रैपिड 45 में 45 मिनट में देगी। ये कोई से मिक्स कपड़े हों वो इसमें डाल सकते। इसमें 20 डिग्री सेल्सियस का मतलब 20 तापमान का पानी गर्म होएगा इसमें, 40 पे, इसमें 60 पे। जैसे भी हाइजीन, मतलब जैसे आपको स्पोर्ट्स के कपड़े हैं हाइजीन पे धोने, इसमें भी गर्म पानी से धुलते हैं, ठीक है। 90 डिग्री सेल्सियस सबसे ज़्यादा गर्म पानी से, जैसे किसी को कोई अपने हिसाब से सेट हो जाएगी। हाइजीन में 90 डिग्री सेल्सियस, जैसे कोई घर में बीमार है, बीमार के कपड़े धुलते हैं, गर्म पानी से धोना है ज़्यादा, तो इसमें सबसे ज़्यादा गर्म पानी लेती हाइजीन 90 डिग्री सेल्सियस तक। और केवल अगर जैसे आप बारिश में भीग के आए, केवल कपड़े खंगालने और सुखाने हैं तो रिंस एंड स्पिन। रिंस का मतलब खंगालना, स्पिन का मतलब सुखाना। तो रिंस और स्पिन फंक्शन लगा देंगे तो इस पर खंगाल भी देगी, सुखा भी देगी। और इसमें टाइमिंग लिख के आएगी, जैसे आपने कॉटन पे लगाया 20 डिग्री सेल्सियस में कपड़े आपने डाल दिए तो यहाँ 2 बार ड्रम घूमेगा खाली पे, फिर टाइम दे देगा कितने टाइम में कपड़े धो के खंगाल के सूख जाएंगे, बस यही है और कुछ। हाँ, और ये हैं थोड़े जैसे डिले है, जैसे आप कहीं घर से बाहर जा रहे हैं तो ये डिले वाला बटन दबाएंगे तो यहाँ टाइमिंग चेंज हो जाएगी, 1 घंटा 2 घंटा 3 घंटा। जैसे आपने कोल्ड पे लगा दिया, ठीक है, और डिले बटन दबा दिया 2-3 बार, तो जैसे आपने 3 घंटे बाद का लगाया, प्लग लगा हुआ है, लाइट गई नहीं, तो अपने आप मशीन 3 घंटे बाद कपड़े धोना चालू कर देगी। जब आप आओगे आपके सामने कपड़े धोते हुए मिलेंगे। एक्स्ट्रा रिंस है और ज़्यादा खंगालने के लिए। स्पिन है केवल कपड़े सुखाने के लिए। इसमें जब आप चलाएंगे तो बीप बजती, टूं टूं आवाज़ आती, तो जो 2 बटन 3 सेकंड तक प्रेस करके रखेंगे तो वो बंद हो जाएगा। प्री-वॉश क्या है, मतलब धोने से पहले धूल वगैरह झड़ जाए? नहीं, तो मतलब हल्के 2 मिनट चलेगा, 5 मिनट। जैसे हम लोग पहले टाइम में जैसे टब में कपड़े थोड़े गीले करके रख देते थे, तो प्री-वॉश के लिए, मतलब जैसे वो गीले हो जाए धोने से पहले, हाँ, वो इसके लिए। और घर में जैसे बच्चे वगैरह हैं तो चाइल्ड लॉक लगाने के लिए जो 2 बटन है 3 सेकंड तक दबा के रखने हैं, तो कोई भी टच वाला बटन काम नहीं करेगा। बच्चे कोई सा भी फंक्शन हिला डुला लें वो काम नहीं करेंगे। यही है। ये बटन और लगी थी, ये क्या है?